गुड मॉर्निंग एवरीवन। अभी जो कल हमने वायरलेस अपना माइक लेकर के आया था, ये है वो माइक। अभी हम इसका टेस्टिंग करने वाले हैं कि कैसा आवाज़ आ रहा है, कैसा नहीं आ रहा है, अच्छा सा आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए इसको निकाल करके लगा लेते हैं। इसको सी पोर्ट है, इसको अपना मोबाइल में लगाना है। और ये वाला है, ये वाला जो है ना, इसको अपना कॉलर में लगाना है। ये माइक यहाँ से रिकॉर्ड होगा और मोबाइल में आएगा, तो इसको हम लगा लेते हैं अपना मोबाइल में और इसको अपने पास रखेंगे। फिर हम थोड़ा दूर जा जाकर टेस्टिंग कर रहे हैं। अभी थोड़ा सा गाड़ी कम है इसलिए कर लेते हैं टेस्टिंग। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन जल रहा है और मैंने कनेक्ट कर लिया है इसको। ये वाला जो है ना, इसको अपना कॉलर में लगाना है। यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट हो गया है। अभी देख रहे हैं आवाज जा रहा है कि नहीं। इसको कॉलर में लगा लेते हैं। ओके, यहाँ पे मैंने लगा लिया है और अभी थोड़ा पीछे होकर देखते हैं, थोड़ा सा वहां तक जा रहे हैं। इसमें आवाज आ रहा है कि नहीं आ रहा है, टेस्ट कर लेते हैं। तो अभी देखो मैं 5 मीटर पे आ गया हूँ, 5 मीटर की दूरी पे हूँ। हमारे पास कोई कस्टमर नहीं है। अभी कस्टमर आ रहा है तो फिर देख रहे हैं, तेल भरते हैं। तब तक इसका टेस्टिंग हो जाए। इधर भाई वीडियो देख रहा है और इधर थोड़ा मैं दूरी पर आ गया हूँ। कम से कम अभी कितना दूर होगा ये? 10 मीटर, 10 मीटर होगा। 10 मीटर से थोड़ा ज़्यादा ही हो गया। अभी देख रहे हैं उसमें आवाज़ जा रहा है कि नहीं जा रहा है, क्योंकि मैंने वहाँ पे चालू कर दिया है, सेकेंड चल रहा है, रिकॉर्डिंग हो रहा है वहाँ पे। अभी आवाज़ जा रहा है कि नहीं जा रहा है अभी ये पता नहीं है। मैं करीब 20 मीटर की दूरी पे आ गया हूँ अभी, और थोड़ा दूर और चलते हैं, थोड़ा सा और चलते हैं। 30 मीटर हो गया करीब। उस पर 20 मीटर लिखा है, लेकिन देखते हैं कि कनेक्टिंग हो रहा है कि नहीं, आवाज़ उसमें जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अभी मैं यहाँ करीब 30-35 मीटर की दूरी पे आ गया हूँ। उसमें आवाज़ जा रहा है कि नहीं जा रहा है मुझे मालूम नहीं है। अभी मुझको जानकारी नहीं है उसमें आवाज़ जा रहा है कि नहीं जा रहा है। चलो चलते हैं पास में। अभी धीरे धीरे आगे आ रहे हैं, हम आ चुके हैं यहाँ तक। करीब 30 मीटर की दूरी तक मैं गया था, लेकिन इसमें 20 मीटर लिखा हुआ था। तो अभी यहाँ पे हमारा माइक है। अभी यहाँ पे हम रोक लेते हैं, देख लेते हैं कि कनेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आवाज़ इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि हमने कल लेकर के आया, अभी देखो आवाज़ नहीं आएगा तो फिर पैसा तो बर्बाद हो जाएगा ना। तो इसलिए टेस्टिंग करना जरूरी है। उसके बाद से मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे वीडियो बनाता ही रहेगा पंप पे, कि कैसे कस्टमर आता है, कोई अलीबाबा भी आता है, उससे कैसे डील करते हैं, कैसे उससे पैसा फिर उसला जाता है बाद में। अगर वो पैसा लेकर भाग जाता है तो फिर और भी चीज़ें, वैसे तो कम आता है लेकिन अभी हिसाब ध्यान से काम करना पड़ता है। जो लोग अच्छा से काम करता है, पहले पैसा काट लेता है, या गन लगा करके जितना बोला है उतना काट लेता है, तो फिर मुश्किल नहीं होता है। या तो फुल बोला है तो फुल जब हो जाता है तो गन नहीं निकालता है, सब अच्छा से उसको गाड़ी को रोक कर रखता है। तो फिर पुलिस को बुलाते हैं, तो फिर वो लोग आता है तो पैसा वसूल कर देता है। तो ये सब मैं चीज़ें आप लोगों को दिखाता रहूँगा, लेकिन अभी तो हमारा काम है टेस्टिंग करना। टेस्टिंग कर ले रहे हैं, फिर कैसा आ रहा है कैसा नहीं आवाज़ आ रहा है। ओके। तो दोस्तों अभी रिकॉर्डिंग अच्छा से किया है। अभी मैंने टेस्ट किया इसका, ग्रीन रहेगा तो रिकॉर्डिंग चालू है। और आवाज़ जो हमको लग रहा है अभी थोड़ा सा हमारा क्वालिटी थोड़ा सा बदलेगा, थोड़ा सा अच्छा आएगा वीडियो बनाऊंगा तो। एक इसमें पोर्ट दिया है, अगर हमारे पास आईफोन रहेगा तो उससे कनेक्ट कर लेंगे। फिर अभी ये तो हमको कलर में लगाना है। अच्छा भी आवाज़ आ रहा है, जितने हिसाब का पैसे का है उस हिसाब से हमको लग रहा है क्वालिटी अच्छा आ रहा है। तो अभी हम अपना पूरा वीडियो में इसी से यूज करेंगे। अभी जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इसी से कनेक्ट है, इसी के साउंड आ रहा है। तो
क्वालिटी कैसा आ रहा है आप लोग थोड़ा कमेंट करके बताइए। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए पेट्रोल पंप का हर एक वीडियो बनाता रहेगा। पेट्रोल पंप पे कैसे कैसे काम होता है और बहुत सारा चीज़ें पेट्रोल पंप पे होता है, वो सब चीज़ें बताऊंगा आप लोगों को। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से। ओके, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।